अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जैन। इस वीडियो में बात करेंगे, आप लोगों के पास लैपटॉप, कंप्यूटर, विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम है। आप माउस क्लिक के ऊपर साउंड कैसे लगा सकते हैं। मतलब जब भी आप किसी भी चीज़ के ऊपर क्लिक करें, कोई भी फाइल, फोल्डर, ऐप, सॉफ्टवेयर ओपन करें और उसके ऊपर क्लिक के ऊपर आपको साउंड सुनाई दे। ज़्यादातर जो नॉर्मल डिफ़ॉल्ट में लोग क्लिक साउंड लगाते हैं उसका भी बताऊंगा। उसके अलावा भी कोई लगाना चाहे, मेरा नाम है जैन। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ऐसे वीडियोस आप लोगों इस चैनल पर लाता रहता हूँ। इसके लिए आपने करना क्या है, आपने विंडो वाले सेक्शन में जाना है। जाने के बाद यहाँ पर सर्च करना है कंट्रोल पैनल। ठीक है, बहुत सारी सिस्टम की सेटिंग्स आपको कंट्रोल पैनल में देखने को मिलती हैं। ओपन करेंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा साउंड वाला। ठीक हो गया, हार्डवेयर एंड साउंड। आपने इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने साउंड वाले सेक्शन में जाना है। ठीक हो गया, यहाँ पर एक सेकंड, आपने एडजस्ट सिस्टम साउंड इसके ऊपर क्लिक करना है। ओहो, एक सेकंड, चेंज सिस्टम साउंड्स के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, आप कुछ इस तरह के इंटरफेस के ऊपर आ जाओगे। अब यहाँ पर आपने थोड़ा सा नीचे जाना है। जाने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ आपने क्या सिलेक्ट करना है। ये ले, ये सिलेक्ट मतलब किसी भी चीज़ को सिलेक्ट करने पे कौन सा साउंड है, ये सिलेक्ट पे आपने क्लिक करना है। अब यहाँ पर बेसिकली नन मेरा सिलेक्ट है, मतलब मेरा कोई साउंड सिलेक्ट नहीं है, लेकिन अब मैं सेट करूँगा। इसके लिए आपने करना क्या, आपने ब्राउज के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप ब्राउज के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ से आप अपने लैपटॉप के अंदर से भी कोई ऑडियो सेलेक्ट कर सकते हो, मतलब क्लिक करने पे प्ले हो। अदरवाइज यहाँ पर ना नन के ऊपर क्लिक करोगे ना, डिफरेंट मल्टीपल साउंड्स आपको देखने को मिल जाएंगे जो डिफ़ॉल्ट में आपको देखने को मिलते हैं। बात मेरी समझ आ रही है। अब यहाँ पर ज़्यादातर जो यूज़ होता है ना, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसा कि विंडो नेविगेशन स्टार्ट है, ये एक दफ़ा टेस्ट कर लेते हैं। ये क्लिक आपको आवाज़ आ रही होगी, ये टेस्ट कर रहा हूँ। अब मैं इसको अप्लाई करता हूँ। अप्लाई हो गया और ओके करता हूँ। ठीक है, अब मैं कुछ भी करूँगा, कुछ भी ओपन करूँगा, कोई भी फ़ोल्डर ओपन करूँगा, उसके ऊपर मुझे ये वाली वॉइस सुनाई देगी। देख सकते हैं ये, मतलब किसी भी फ़ोल्डर को सेलेक्ट करने पे ये वॉइस सुनाई देगी। ये देख सकते हैं, अभी वॉइस आपको आ रही होगी। ख़त्म करने का तरीक़ेकार वही, आपने साउंड्स में जाना है। जाने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट पे क्लिक करके आपने इसको नन कर देना है। बात समझ आ रही है? मुझे नहीं लगता अब आप लोगों को सवाल होगा इस टॉपिक को लेकर कि आप कैसे ये काम कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।